Hello friends, top 10 cars of the world. I will tell you today in this video. Now 10th है वो कि एक बहुत महंगी और रेयर कार है। नाइन्थ कार के सिर्फ 100 पीसेस बने हैं पूरे वर्ल्ड में। एट्थ वाली सिर्फ 50 पीसेस है पूरे वर्ल्ड में और ये एक है अमेरिका में। ये गाड़ी फैक्ट्री में नहीं बनाई गई थी, ये गाड़ी एक मैकेनिक ने खुद ही घर पे बनाई थी और ये एक ही है। ओनली वन पीस अवेलेबल। सिक्स्थ कार ये की कॉमन है लेकिन ये बहुत रेयर और महंगी है। फिफ्थ ये बहुत ही महंगी है, इसको बहुत कम लोग खरीद सकते हैं और इसके सिर्फ 20 पीस बनाए गए हैं पूरे वर्ल्ड में। फोर्थ है जो कार वो कि बहुत डिज़ाइनर, रेयर और महंगी है। महंगी होने के साथ साथ ये बहुत तेज चलती है। थर्ड ये कि इसको एक कार के नाम से नहीं जाना जाता है, इसको एक फ्यूचर कार के नाम से जाना जाता है। सेकंड ये भी कुछ वैसी ही है फ्यूचर कार का है कि ये भी बहुत तेज़ दौड़ती है और ये बहुत रेयर और बहुत ही महंगी है। ये कार ये अमेरिका की है जो कि रेस में ज़्यादा यूज़ की जाती है। वहाँ के खिलाड़ी इसको रेस में ज़्यादातर यूज़ करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए फॉर आवर लेटेस्ट वीडियोस। थैंक यू।